સુરત ક્રાઈમ બ્રાન્ચ ખાતે ફરિયાદ નોંધાવી હતી અને આરોપીની શોધખોળ શરૂ કરવામાં આવી હતી જેમાં સુરત ક્રાઈમ બ્રાન્ચ દ્વારા મુખ્ય આરોપી એવા ધવલ ધોરાજીયાની ધરપકડ કરીને પૂછપરછ હાથ ધરવામાં આવી છે કોવિડ ટૂંકા સમયમાં માતૃભૂમિ ન્યૂઝ ઓટીટી પ્લેટફોર્મ અને મેગા સિટીમાં કેબલ નેટવર્ક સાથે જોડાઈ જશે તો જોતા રહો માતૃભૂમિ ન્યૂઝ સર ક્રાઇમ બ્રાન્ચે એક ધોખાધડી કે એક આરોપી કો મામલે આરોપીને ગ્રેફ્તાર કર્યા કે સુરત ટેક્સટાઇલ માર્કેટમાં 2019 में 21 करोड़ 36 लाख रुपए का चिटिंग हुआ था व्यापारी के पास से ड्रेस मटेरियल लेने के बाद आरोपी ने पैसा नहीं दिया था ऐसा गुना डीसीपी पुलिस स्टेशन में दाखल हुआ था वो आरोपी पांच साल से फरार था आरोपी दबल विनुभाई धोराजिया जो पांच साल से फरार था उसकी टेक्निकल सर्वेंस के आधार पे क्राइम ब्रांच को बात में मिली थी कि बड़ौदा में वो रह रहा है उसकी बात के आधार पर धर करने के बाद क्राइम ब्रांच ने उसकी रिमांड रिपोर्ट के आधार पर उसके रिमांड मांगी है और आगे की कार्यवाही तजवीज चालू है ये धवल जो है उसने तेरह व्यापारियों के पास इक्कीस करोड़ रूपए की चीटिंग की ड्रेस मटेरियल का, का लेके पैसा वापस नहीं दिया है उस बारे का ये गुना डीसीबी पुलिस में दाखिल हुआ था सर इसके साथ कोई और व्यक्ति इसके साथ तो उसके साथ है कोई अभी तक एक आरोपी की धरपकड़ हुई है रिमांड लेने के बाद तपशीस के बाद पता चलेगा कि इसमें और कोई आरोपी संदोवनी है कि नहीं